तो मेरे सर जी मैं आज आ गया था इस एसी का अंडर वारंटी सर्विस करने के लिए। तो आप देख ही सकते हो कि कूलिंग कॉइल के ऊपर कितना ज़्यादा गंदगी भरा हुआ है। अगर जेट पंप होता तो बहुत ही अच्छा होता, बट इसका जो फ्री सर्विस था मैं फ्री सर्विस करने आया हूँ, इसलिए मैं जितना कोशिश करता हूँ अच्छे से सर्विस करके छोड़ता हूँ। तो मैं जब रनर ब्रश से क्लीन कर रहा था तो इसका जो गंदगी था वो बहुत ही ज़्यादा था, इसलिए मेरे को एक जगह पे 3 से 4 बार ब्रश लगाना पड़ रहा था। तो एक कंपनी का ड्राई सर्विस में जितना अच्छा हो सके मैंने क्लीन कर दिया। तो मैंने इसके ऊपर पानी और ब्रश मतलब सोप वाटर यूज़ किया हूँ, इसलिए थोड़ा अच्छा क्लीन हुआ है। तो कूलिंग कॉइल, फिल्टर और कैबिनेट को अच्छे से धोने के बाद आप देख ही सकते हो कि कितना ज़्यादा ब्राइट हो गया। तो फाइनली एसी एकदम प्रॉपर तरीके से कूलिंग कर रहा था, पहले से थोड़ा ज़्यादा इसका कूलिंग बढ़ गया।